थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो मच। आप सभी के प्यार और सपोर्ट की वजह से मेरे YouTube चैनल पर 80,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। बट सैड न्यूज ये भी है कि मेरे YouTube चैनल पर 80,000 सब्सक्राइबर होने के बावजूद भी वीडियोस पे व्यूज बहुत कम ही आ रहे हैं। तो आप ये सब छोड़ो, आज मैं आपको ऐसे साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ जो आपके हर वीडियो पे काम आएगा। चाहे आप आइकॉन पॉपअप वाली वीडियो क्यों ना बनाओ, या टेक्स्ट एडिटिंग क्यों ना बनाओ, या फिर फुल SFX एडिटिंग क्यों ना करते हो, आपको सभी जगह ये साउंड इफेक्ट की जरूरत पड़ने वाली है। और इसको डाउनलोड करने के लिए सिंपली से मेरे टेलीग्राम पे चले जाना, आपको वहीं पे SFX पैक मिलेगा और वहीं से डाउनलोड कर लेना। आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।